Various parts of the human body are involved in the production of sounds. They work together to create sounds that form language. यानी मुख्तलिफ हमारे organs जो है वो आपस में काम करते हैं, तो उसके नतीजे में साउंड पैदा होती है, जिससे हमारी ज़ुबान, लैंग्वेज, तफ़हीम का काम होता है। इन पार्ट्स को, इन ऑर्गन्स को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंग्लिश और उर्दू या कोई भी दूसरी ज़ुबान, अगरचे इसमें इन्वॉल्व हमारा ऑर्गन्स मोस्टली अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम के है, लेकिन बिल्कुल थोड़ा सा फ़र्क होता है कि एक ज़ुबान में एक साउंड एक जगह के एक पॉइंट से निकलती है और दूसरी ज़ुबान में वही। फॉर एग्ज़ाम्पल TH की हमारे यहाँ साउंड है, हम इसको थिंक करते हैं, इसमें हमारे टंग का जो फ्रंट पार्ट है वो हमारे एल्वियोलर रीजन से टच करता है। लेकिन अगर हम इसका देखेंगे हाउ एन इंग्लिशमैन प्रोड्यूस दिस साउंड, तो वो है फिंग, राइट, फिन, राइट। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि व्हेन एन इंग्लिशमैन produces a sound, he touches certain parts to create this sounds. And when an Urdu speaking, Punjabi speaking produces the same sound, he actually does something else. So to understand how English sounds are produced, one must know that which parts or which organs or which articulators are involved in producing sounds. So let's look at the figure of the upper respiratory system. For example, lips है, upper teeth है, alveolar ridge है, upper jaw के parts हैं, lower jaw के parts है, tongue है। हमें पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ टंग की किस किस पॉइंट से हमारा कौन कौन सी साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है, तो इसको समझना ज़रूरी है। लेट्स लुक एट द फिगर एंड देन ट्राई टू अंडरस्टैंड, और फिर हम ईच इंडिविजुअल साउंड जो है वो लेके तो उसको हम देखेंगे कि उसकी प्रोडक्शन कहाँ होती है। लेकिन अभी हम जनरली इसको ले रहे हैं कि हमारे कौन से ऑर्गन्स जो हैं इन्वॉल्व हैं in the production of speech sound, especially English speech sound. ये हमारे ऑर्गन्स ऑफ स्पीच हैं, ये यानी हमारे फेस का एक फिगर है जिसमें मुख्तलिफ आर्टिकुलेटर्स हैं। ये जो प्लेसेस हैं या आर्टिकुलेटर्स जहाँ से हम आर्टिकुलेशन या बोलते हैं, जैसे ये लोअर लिप है, अपर लिप है, और लोअर टीथ, अपर टीथ, और ये अपर टीथ से पीछे एक रिजी सी सरफेस है, ये एल्वियोलर रिज है, और ये हार्ड पैलेट, और इसके पीछे सॉफ्ट पैलेट है, और ये कॉर्नर जो बन रहा है ये यूवियला है। ये असल में जब हम नेजल साउंड्स बनाते हैं तो ये नीचे हो जाता है, और जब हम ओरल साउंड्स बनाते हैं तो ये बैक वॉल से जाके टच करता है। और ये हमारी टंग है, टंग के भी डिफरेंट पार्ट्स को समझना बहुत ज़रूरी है। ये हमारा फेरिंक्स है, ये ट्यूब पूरी फेरिंक्स है, और ये ट्यूब जो है ये लैरिंक्स है, इसके अंदर वोकल फोल्ड्स या वोकल कॉर्ड्स हैं। ये टंग का फिगर है, ये टिप है, और उसके बाद ये ब्लेड है, ब्लेड के पीछे ये फ्रंट पार्ट है, और ये बैक पार्ट है, और ये रूट है, ये सेंटर है। ये आप देखें टंग जो है ये कॉन्वेक्स शेप में, यानी दरमियान से ऊपर उठी हुई है। लेकिन डिफरेंट साउंड में टंग की पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी ये टिप से उठेगी, कभी ब्लेड से उठेगी, कभी फ्रंट से, कभी बैक से, और जाके या तो बिल्कुल टच कर देगी पैलेट को, या उसके बिल्कुल करीब हो जाएगी, और टच करेगी तो ये जो एयर जो लंग्स से आ रही है उसको बिल्कुल ब्लॉक कर देगी, या थोड़ी सी ये जगह छोड़ेगी, और उसके नतीजे में एक बड़ा नैरो चैनल जो है वो बन जाएगा, जिससे साउंड्स जो है, बास साउंड्स की क्वालिटी जो है वो उससे प्रोड्यूस होती है।